हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू साइबर कॉलेज। तो आज आम स्टार्ट करवा गोटे इम्पोर्टेन्ट चैप्टर जूलोजी जोटा कि ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज। तो ये चैप्टर सिग्निफिकेंस बहुत अच्छी इन काउंसिल एग्जाम। तो गोटे डिफरेंस गारंटी तुम्हें पाइब शॉर्ट नोट्स गोटे कंपलसरी एंड वन मार्क क्वेश्चन इज ऑल्सो कंपलसरी क्वेश्चन फ्रॉम दिस चैप्टर। सो ह्यूमन हेल्थ डिजीज रे कौन कौन इम्पोर्टेंट जिनस अच्छे आम डिस्कस करवा जोटा आम तुम ग्रुप सेयार होता ताद्वे फास्ट पार्ट किसी डिलीट हो जाता अधारू पड़ जाता। तो से जिन तुमको आज कहीदेवी बाकी जोड़ी मुझे कम्प्लीट भिड आउ थे बनईदेवी से सेयार करदेवी देख। ठीक अच्छे चो एवं आम देखा कि ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज ओके। सो फर्स्ट ऑफ ऑल व्हाट इज अबाउट हेल्थ। तो हेल्थ कौन ओके। सो हेल्थ रो बहुत सारा डेफिनेशन अच्छे ये कहूँ फ्री फ्रॉम डिजीज। सपोज मत किसी डिजीज नहीं आई एम हेल्दी पर्सन किए कौन कहार फिजिकल फिटनेस जो बढ़िया अच्छे इज ए गुड हेल्थ नाइ। सो ट्रू डेफिनेशन टा कौन फिजिकल फिटनेस को आम हेल्दी कहवा ना फ्री फ्रॉम डिजीज को आम हेल्दी कहवा। तो ये सब कंट्रोवर्सी रहा अपेक्षा गोटे स्टैंडर्ड डेफिनेशन आम WHO दे वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन जोटा विश्व स्वास्थ्य संगठन तरफ गोटे डेफिनेशन अच्छे नहीं। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन समस्ते बारंबार ये शुणु थोड़ा कोविड केस आसला पाखु WHO आम शुणु बट WHO टा कौन वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन दैट इज प्रेजेंट इन द जेनेवा ऑफ स्विट्जरलैंड। ठीक अच्छे। सो WHO कौन कमी डिफाइन करुँच हेल्थ को आम देखा WHO डेफिनेशन टा को आम डिस्कस करिबा वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। सो अकॉर्डिंग टू WHO व्हाट इज हेल्थ। सो WHO कहते इट इज ए कंप्लीट स्टेट कंप्लीट वेलबींग इन ऑल आस्पेक्ट्स ऑफ फिजिकल मेंटल एंड सोशल स्टेटस ओके। ए कंप्लीट वेलबींग of physical social and mental state or mental aspect ध्यान से देखो। so physically that person must be fit okay, socially that should be healthy and mentally that is emotionally it is healthy. physically healthy means what physically that person must be fit okay, no disability means tomaro gote paralysis heithibo ba polio heijaithibo you are physically unfit. physical fit means all the organs are properly working okay, moro constipation thibo I am not physically fit gote aakhi moro blind heijaithibo I am not physically fit. So all the organs if they are working properly with proper function my organ system is working properly okay, then that is called as physically fit. social health means what samajika issue kichu tum upare nathi social issue kichu nathi you must not have any crime issue criminal cases kichu nathi wo family relation badhiya thi wo social relation jo society ra me rahuchu we are social animals human being is a social animals because he or she lives in a society society rahuche mane tamara kon relations ache social relation social relation must be healthy ka pakar paisa nei ki pali astu taku return karnu thu se gudau thu murder case kar dei thu police gudau thu means you have social problem okay, that person is not called as healthy person. your social relation is okay healthy fine social relation you are physically fit with all organs working properly okay, no disability in your organs
emotional state. Your emotion must be healthy. Healthy emotions. का प्रति तुम खराब चिंताधारा नो कहीं तुमको गाड़ दौ नुमर इमोशनल स्टेट दैट्स वुड बी हेल्दी ओके देन ओनली दैट पर्सन इज सेट टू बी हेल्दी पर्सन कनसेप्ट बुझेगा फिजिकल फिट सोशल नो इश्यू एंड इमोशनल स्टाटस इज वेल वेल इमोशंस यू आर हैविंग ए गुड इमोशंस देन दैट इज कॉल्ड इज वाट हेल्दी पर्सन्स और इट इज कॉल्ड इज हेल्थ Health simply doesn't mean the absence of disease. तो से लाइन टाक भी लिखा Health doesn't mean absence of disease. कि आम कहीपर कि जदि किसी मत डिजीज ना तो हेल्दी सीटा भूल Health doesn't mean the absence of disease. Is it clear? Okay. Next concept. Now, suppose you are physically fit, proper organ functioning. Okay. Your social status is good, no social crimes. Your emotion is very good also. That means you are a healthy person. Then what are the factors that will affect my health? So health kemti affect hue? Kou kou factors health ko affect pakanti? Thik achi, seta lekhiba ame. Factors affecting health. Factors affecting health. Now. Health is affected by various factors. For example, the first factor that will affect your health is genetic disorder. Genetic disorder, genetical disorder. The first and important factor. Genetical disorder means it is the disorder which you receive from your parents. Okay, that means it is inborn, it is hereditary, that we inherit from our parents. Simple, it is inborn disorder. Okay, it is with the disorder with which a child is born. So, the disorder with which a child is born that is genetical means the disorder we inherit from our parents. It is the disorder that we inherit. Inherit means what? Receive from parents. तो जो डिजर्डरटा आम आम पेरेन्ट्स टू इनहेरिट करू रिसीव करू फ्रॉम माय मदर हो पारे फ्रॉम माय फादर हो पारे तो जब मुझे रिसीव करें कहवा जेनेटिकल डिजर्डर नहीं इनबर्न डिजर्डर नहीं इट इज इनहेरिटेड डिजर्डर सोटा हेल्थ को अफेक्ट कला कि नहीं मनकर पेरेन्ट्स को किसी डिजर्डर अच्छे जेनेटिकल डिजर्डर ओके डिजर्डर कंट्रोल्ड बाय जीन्स जदि से डिजर्डरटा पेरेन्ट्स को अच्छे देन दैट इज ट्रांसमिटेड टू द नेक्स्ट जेनेरेशन जदि जेनेटिकल डिजर्डर किसी पेरेन्ट्स को था ट्रांसमिट हम इनहेरिट हो टू द नेक्स्ट जेनेरेशन बुझेगा कि नहीं एंड सी जो हेल्दी बेबीटा जन्म हो न्यूबॉर्न बेबी ए फ्रेश बेबी ए न्यूबॉर्न बेबी दैट इज कमिंग टू अर्थ सरफेस एंड दैट बेबी कंटेनिंग दैट सेम जीन जो जीनटा पेरेन्ट्स गोटे डिजीज कज करूला से जीनटा किए रिसीव कर से अफस्प्रिंगटा रिसीव कर तार हेल्थ अफेक्ट हो गला हाँ कि नहीं फॉर एग्जांपल सिकल सेल एनीमिया बा हेमोफिलिया कलर ब्लाइंडनेस
ये सारा डिजॉर्डर तुम है जेनेटिक ये ट्रांसमिट हो जाए फ्रॉम वन जेनरेशन टू अदर जेनरेशन पुणी से न्यूबॉर्न बेबी हेल्थ अफेक्ट हो गला कि नहीं दैट इज ड्यू टू व्हाट जेनेटिकल डिजॉर्डर इट विल अफेक्ट द हेल्थ ऑफ ए बेबी इज इट क्लियर अच्छा मने कर कि पेरेंट्स को किसी डिजीज ना हेल्दी बेबी जन्म सो आफ्टर बर्थ किसी फैक्टर कौन अच्छे देखा सेकेंड फैक्टर को आम जीवा सेकेंड फैक्टर इज व्हाट सेकेंड फैक्टर इज माय इन्फेक्शन ओके ए हेल्दी बेबी इज बर्न गोटे हेल्दी बेबीटा जन्म नेला से कौन होन द बेबी इज इनसाइड द मदर्स यूटेरस जिते बड़े पर्यंत मदर यूटेरस भितर बेबीटा ग्रो करुच्छे डेभलप होता के गेस्टेशन पीरियड इज 9 months प्रेग्नेंसी इज 9 months से 9 months गोटे सेफ एनवायरमेंट अच्छे तापर बहुत सारा एम्ब्रियोनिक एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन अच्छे से गोटे कवरिंग भितर ग्रो करुच्छे दैट मीन से कवर क्रस करके पाथोजिन पाखे पहुँचवा कष्ट थ्रू द सर्विक्स जो पाथोजिन एंट्री करे सर्विक्स प्लग गोटे अच्छे म्यूकस प्लग कहते ताको भी से क्रॉस कर पारिबोनी से गोटे सेफ एनवायरमेंट रे डेवलप है बट आफ्टर बर्थ व्हेन द बेबी इज बॉर्न विथ ए गुड हेल्थ ओके जेनेटिकल डिजॉर्डर इज एब्सेंट पेरेंट्स आर हेल्दी बेबी इज हेल्दी बट व्हेन द बेबी इज कमिंग इन टू द एनवायरमेंट जिते बड़े से बेबीटे जन्म आवर एनवायरमेंट इज फुल ऑफ पाथोजेंस हम जो एटमोस्फियर ग्रो करुच्छे देयर आर सो मेनी बैक्टीरिया आर देयर प्रोटोजोआंस आर देयर फंगस आर देयर एबे से माने वेट करिकि बसछन्दि आको अफेक्ट पकेबा नै कोन कि गुटे न्यूबॉर्न बेबी रो इम्यून सिस्टम टा बहुत वीक थाय इम्यून सिस्टम टा त डेवलप हे न थाय सो इजीली पाथोजेन तक इन्फेक्ट करि परिबो आ से थिला गुटे प्रोटेक्टेड एनवायरमेंट भितरे उटेरस भितरे से बाहर को आसला मींस इट इज एक्सपोज टू फुल ऑफ द पाथोजेंस से गोटे पाथोजेन एनवायरमेंट भितर को पलि आसला सो पाथोजेन विल कॉज द इन्फेक्शन ओके इन्फेक्शन मीन्स आफ्टर बर्थ ओके इट इज एक्वायर्ड थ्रू पाथोजेन इन्फेक्शन पाथोजेनटा कौन पाथोजेन इज द डिजीज कॉजिंग एजेंट से गोटे माइक्रो ऑर्गेनिज्म से हीपा गोटे प्रोटोजोआ हीपा गोटे फंगस हीपा गोटे बैक्टीरिया हीपा गोटे वायरस हीपा सी तो इनफेक्ट करेंगे ना सो इनफेक्शन अल्सो मे अफेक्ट योर हेल्थ गोटे फंगल इनफेक्शन होगा स्किन इनफेक्शन दैट इज द हेल्थ इज अफेक्टेड गोटे मस्क्यूटो बाइट कला मतलब मलेरिया फीवर होगा बट टाइफॉइड फीवर होगा बैक्टेरियल इनफेक्शन सो माइ हेल्थ इज अफेक्टेड ना नहीं सो हेल्थ केमती अफेक्ट है थ्रू इन्फेक्शन आई एम गेटिंग दैट इन्फेक्शन नॉट फ्रॉम माय पेरेंट्स बट फ्रॉम द पाथोजेंस सो एटा एक्वायर्ड एटा हेरिडेटरी नु एटा जेनेटिकल नु पेरेंट्स रु आसेनी थ्रू पाथोजेंस थ्रू इन्फेक्शन हेल्थ इज अफेक्टेड सो पाथोजेंस के हे पारे पॉइंट्स गुटे लिखि परबा आमे कि पाथोजेंस मे बी वायरस ते हे पारे से पाथोजेन गोटे फंगस भी हो पारे गोटे बैक्टीरिया हो पारे बा गोटे प्रोटोजोआ मध्ये हो पारे बुझिपार कि नहीं गुड़ाक सब स्मॉल ऑर्गेनिजम्स वेरी वेरी माइक्रो ऑर्गेनिजम्स दे अफेक्ट योर हेल्थ से माने हम हेल्थ को अफेक्ट पकाउछन डिफरेंट टाइप्स ऑफ डिजीज कॉज करउछन नहीं सो हेल्थ इज अफेक्टेड बाय इन्फेक्शन ऑल्सो लास्ट फैक्टर आम ना लाइफ स्टाइल ओके लाइफ स्टाइल ऑल्सो अफेक्ट्स योर हेल्थ थर्ड फैक्टर टी कौन है लाइफ स्टाइल से आम जीवन शैलीटा केमती अच्छे केमती आम बचुचु कौ एनवायरमेंट रोचु सो जो लाइफ स्टाइल अच्छा केते हाइजेनिक आम मेंटेन करुचु गोटे फ्रूट्स तुमको मुझे दे हाथ धोबन खाइदेव तो ताकि जब किसी बैक्टेरिया भाईरस थी बड़ी भितर को पशे कि नहीं मसरे थे ड्रेस सफा कर बेड के सफा करूब
ପାଣି ଟ୍ୟୁବୱେଲରୁ କେଉଁଠୁ ଆଣିକି ମନ ଇଚ୍ଛା ପିଇ ଦେଉଥିବ, କେଉଁ ଫୁଡ଼୍ ଖାଉଥିବ ଢାଙ୍କୁ ନଥିବ। ସେ ଏଇ ଯେଉଁ ମେନ୍ ଜିନିଷଟା ହେଲା ଫୁଡ଼୍ ଆଣ୍ଡ ୱାଟର, ତାକୁ ତୁମକୁ ଦେଖିବାର ଅଛି କେଉଁ ଟାଇପ୍ର ଫୁଡ଼୍ ଖାଉଛ, କେଉଁ ଟାଇପ୍ର ପାଣିଟା ତୁମେ ପିଉଛ। ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଦ ଲାଇଫ୍ ଷ୍ଟାଇଲ୍, କଣ୍ଟାମିନେଟେଡ଼୍ ଫୁଡ଼୍ ଆଣ୍ଡ ୱାଟର ଦ୍ୟାଟ୍ ୱିଲ୍ ଆଫେକ୍ଟ ହେଲ୍ଥ ନାଇଁ। ସୋ ଦ ଫୁଡ଼୍ ଆଣ୍ଡ ୱାଟର ୱି ଟେକ୍ ୱି ଇନ୍ଟେକ୍, କେଉଁ ଫୁଡ଼୍ ଆମେ ଖାଉଛୁ, କେମିତିକା କ୍ୱାଲିଟିର, କେଉଁ ପାଣି ଆମେ ପିଉଛୁ, ସେଇଟା ଏକ୍ୱାଗାର୍ଡ଼ ପାଣି ପିଉଛୁ କି କ'ଣ, ନଳକୂଅରୁ ନେଇ ଆସୁଛୁ, ରାସ୍ତାରେ ଟ୍ୟାପ୍ ଖୋଲି ଦେଇକି ବେଳେବେଳେ ପିଇ ଦେଉଛୁ, ତ ସେଗୁଡ଼ାକ ଆଫେକ୍ଟ ପକେଇବ। କେତେ ରେଷ୍ଟ ନେଉଛୁ, କେତେ ଏକ୍ସରସାଇଜ୍ କରୁଛୁ, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଅଲସୋ ଆଫେକ୍ଟିଂ ଆୱାର ହେଲ୍ଥ। ରେଷ୍ଟ କେତେ ନେବା କଥା, ଏଡିକ୍ୱେଟ ସ୍ଲିପ ଏଜ୍ ୱେଲ୍ ଏଜ୍ ଏକ୍ସରସାଇଜ୍, ଇଟ୍ ଅଲସୋ ଆଫେକ୍ଟ ହେଲ୍ଥ, ସିଏ ବି ହେଲ୍ଥକୁ ଆଫେକ୍ଟ କରିବ ନା। ମନେକର ଗୋଟେ ହେଲ୍ଦି ଲୋକର ତା'ର ପର୍ ଡେ 7 to 8 hours ଗୋଟେ ଗୁଡ୍ ସ୍ଲିପ୍ ହେବା ଦରକାର, ଡିପ୍ ସ୍ଲିପ୍ ହେବା ଦରକାର। 7-8 ଘଣ୍ଟା ଯଦି ସେ ଭଲସେ ଶୋଇଗଲା ୱିଦାଉଟ୍ ଇଣ୍ଟରପ୍ସନ୍, ତା ଭିତରେ ସେ 10ରୁ ଉଠୁଥିବ ସେଇଟା ହେବନି। ଏଇଟା କଣ୍ଟିନ୍ୟୁଅସ୍ ରେଷ୍ଟ ଦରକାର, ଆଉ ଥରେ ମଝିରେ ଏକ କଲା ଚଳିବ, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ପରମିସିବୁଲ, ଠିକ୍ ଅଛି। ଗୁଡ୍ ସ୍ଲିପ୍ ଦରକାର, ଆଉ କ'ଣ ଦରକାର, ଏକ୍ସରସାଇଜ୍, ଫିଜିକାଲ ଏକ୍ସରସାଇଜ୍ ଇଜ୍ ନେସେସରି। ସୋ ଯେତେ ଏକ୍ସରସାଇଜ୍ କରିବ ବଡ଼ିର ସେଲ୍ସର କ'ଣ ହେବ, ମେଟାବଲିକ୍ ଆକ୍ଟିଭିଟିଟା ହାଇ ରହିବ, ଆଉ ତା'ର ଇମ୍ୟୁନ ସିଷ୍ଟମଟା ଷ୍ଟ୍ରଙ୍ଗ ରହିବ। ଗୋଟେ ଲୋକ ଏକ୍ସରସାଇଜ୍ କରୁଥିବ ତା'ର ଯେଉଁ ଇମ୍ୟୁନିଟି, ଆଉ ଗୋଟେ ଲୋକ ସିମ୍ପଲ୍ ରହୁଥିବ, କିଛି କାମଧନ୍ଦା ନଥିବ, 24 ଘଣ୍ଟା ବସିଥିବ ଏସି ଭିତରେ, କମ୍ଫର୍ଟ ଜୋନ୍ରେ ଥିବ, ତା'ର ଇମ୍ୟୁନିଟିଟା କ'ଣ ଆସିବ, କମ୍ ଆସିବ। ବିକଜ୍ ବଡ଼ିର ଇମ୍ୟୁନ ସିଷ୍ଟମଟା ସେତିକି ବେଳେ ଡେଭଲପ୍ ହୁଏ ଯେତେବେଳେ ତୁମେ ତାକୁ ଯେତେ ଖଟେଇବ, ଯେତେ ଏକ୍ସରସାଇଜ୍ କରିବ ନାଇଁ। ଯେତେ ଅଧିକ ଏକ୍ସରସାଇଜ୍ ହେବ, ଯେତେ ଅଧିକ ଫିଜିକାଲ ୱାର୍କ କରିବ, ଦ୍ୟାଟ୍ ମିନ୍ସ ୟୋର୍ ଇମ୍ୟୁନ ସିଷ୍ଟମ ଇଜ୍ ଡେଭଲପିଂ। ତୁମେ ବସିଯିବ ସେଡେଣ୍ଟାରୀ ଲାଇଫ୍ ଷ୍ଟାଇଲ, ଆଜିକାଲି ଅଲମୋଷ୍ଟ 80% ଲୋକ କ'ଣ ଅଫିସ୍ ୱାର୍କ, ଆଉ ଫିଲ୍ଡ ୱାର୍କ କମିଗଲାଣି, ଅଫିସ୍ରେ ବସିଲେ କାମ କଲେ କମ୍ପ୍ୟୁଟରରେ ବସିକରି, ହେଲେ ଆମ ଭଳିଆ ଲୋକମାନଙ୍କର ବେଶୀ ରୋଗ ହେଉଛି, ଆମେ ଖାଲି ପାଠ ପଢ଼ ଦେଉଛ, ଫିଜିକାଲ ଆକ୍ଟିଭିଟି ଜିରୋ, ତ କ'ଣ ହେଉଛି, ଧୀରେ ଧୀରେ ଆମର ଡାଇଜେସନ୍ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ହେଇଯାଉଛି, ହେଲା କି। ଫୁଡ଼୍ କେମିତି ଡାଇଜେସନ୍ ହେବ, ତାକୁ କିଛି କାମ କରିବା ଦରକାର। ତ ତାହେଲେ ଏଠି କ'ଣ ଆମେ ଫାଇନାଲ୍ କନ୍କ୍ଲୁଜନ୍, କ'ଣ ମୋରାଲ୍ ଅଫ୍ ଦ ଷ୍ଟୋରି, କ'ଣ ସ୍ଲିପ୍ କେତେ ନେଉଛୁ, ରେଷ୍ଟ କେତେ ନେଉଛୁ, ଏକ୍ସରସାଇଜ୍ କ'ଣ କରୁଛୁ, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଅଲସୋ ଆଫେକ୍ଟିଂ ଆୱାର ହେଲ୍ଥ। ମେଜର୍ ଜିନିଷ ହେଲା ଫୁଡ଼୍ ଆଣ୍ଡ ୱାଟର, ସ୍ଲିପ୍ ଆଣ୍ଡ ଏକ୍ସରସାଇଜ୍, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଆଫେକ୍ଟିଂ ଆୱାର ହେଲ୍ଥ, ଠିକ୍ ଅଛି। ତ ଆପରେ ଆମେ କ'ଣ କରିବା, ହେଲ୍ଥ ଆଫେକ୍ଟ ହେଇସାରିଲା ପରେ ନେକ୍ସଟ ପାର୍ଟ କ'ଣ ଆସୁଛି ତୁମର, ନେକ୍ସଟ ପାର୍ଟ ଇଜ୍ ଡିଜିଜ୍, ଯେଉଁଟାକି ମୁଁ ସେକେଣ୍ଡ ଏପିସୋଡ୍ସରେ କହିଥିଲି, ଯେଉଁଟା ଆମର କ୍ଲାସ୍ଟା ଟିକିଏ ଡିଷ୍ଟର୍ବାନ୍ସ ହେଇଯାଇଥିଲା, ଯେଉଁଟା ଫାର୍ଷ୍ଟ ଲେକ୍ଚର୍ଟା ଗ୍ରୁପ୍ରେ ସେୟାର ହେଇଥିଲା, ତେବେ ଏତିକି ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ବାକି ଥିଲା, ଏଇଠୁ ତାକୁ ମୁଁ ମିଶେଇ ଦେଇକି ଏଇଟା ଗୋଟେ ଫାଇନାଲ୍ କରିକିରି ତୁମକୁ ସେୟାର କରିଦେବି, ଦେନ୍ ୱିଲ୍ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ। ଓକେ ଫାଇନ୍, ସୋ ଦିଜ୍ ଆର୍ ସେଭେରାଲ ଫ୍ୟାକ୍ଟର୍ସ ୱି ହାଭ୍ ଡିସ୍କସ୍ ଦଟ୍ ଇଜ୍ ଆଫେକ୍ଟିଂ ଆୱାର ହେଲ୍ଥ। ସେମିତି ବହୁତ ସାରା ଫ୍ୟାକ୍ଟର୍ ଅଛି ଯେଉଁଟା ଆମର ହେଲ୍ଥକୁ, ଆମର ସୋସାଇଟିକୁ ଆଫେକ୍ଟ କରେ। ସୋ ହେଲ୍ଥ ଜିନିଷଟା କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ ହେଲା ପରେ ଆମେ ଦେଖିବା କି ହ୍ୱାଟ୍ ଇଜ୍ ଆବାଉଟ୍ ଏ ଡିଜିଜ୍। ଫାଇନ୍, ନେକ୍ସଟ ପାର୍ଟ ଇଜ୍ ଡିଜିଜ୍, ହା ମାନେ କ'ଣ, ଡିସ୍ ପ୍ଲସ୍ ଇଜ୍, ଡିସ୍ ଇଜ୍, ଭେରି ସିମ୍ପଲ, ଡିସ୍ ପ୍ଲସ୍ ଇଜ୍ ଡିସ୍ ଇଜ୍, ଡିସ୍ ମାନେ ନଟ୍ କମ୍ଫର୍ଟ, ଡିସ୍ କମ୍ଫର୍ଟ, ଓକେ। ସୋ ଇଜ୍ ମାନେ କ'ଣ, ହୁଇଚ୍ ଇଜ୍ ଇଜି, ହୁଇଚ୍ ଇଜ୍ ନଟ୍ ଇଜି, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଡିଜିଜ୍, ଡିସ୍ ପ୍ଲସ୍ ଇଜ୍, ହୁଇଚ୍ ଇଜ୍ ନଟ୍ ଇଜ୍, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଡିଜିଜ୍। ସୋ ନା ମାଇ ବଡ଼ି ଇଜ୍ ନର୍ମାଲ ଫଙ୍କସନିଂ, ମାଇ ଅଲ୍ ମାଇ ଅର୍ଗାନ୍ସ ଆର୍ ନର୍ମାଲ ଫଙ୍କସନ୍ସ, ମାଇ ଫିଜିଓଲୋଜିକାଲ ଆକ୍ଟିଭିଟି ଇଜ୍ ନର୍ମାଲ, ମାଇ ମେଟାବଲିକ ରେଟ୍ ଇଜ୍ ନର୍ମାଲ, ମାଇ ବ୍ଲଡ୍ ପ୍ରେସର ଇଜ୍ ନର୍ମାଲ, ମାଇ କାର୍ଡିଆକ ଆଉଟପୁଟ୍ ଇଜ୍ ନର୍ମାଲ, ସୋ ମାଇ ବ୍ରିଦିଂ ରେଟ୍, ମାଇ ପଲ୍ସ ରେଟ୍, ମାଇ ହାର୍ଟ ରେଟ୍, ଏଭ୍ରିଥିଙ୍ଗ ଇଜ୍ ନର୍ମାଲ। ସୋ ଆଇ ଏମ୍ ଇଜ୍ କ'ଣ ହେବ, ବେଳେବେଳେ କ'ଣ ହୁଏ, ଦ ନର୍ମାଲ ଫଙ୍କସନିଂ, ନର୍ମାଲ ଫିଜିଓଲୋଜି ଅଫ୍ ମାଇ ବଡି ଇଜ୍ ଡେଭିଏଟେଡ଼, ସଚ୍ ଡେଭିଏସନ୍ସ ଅଫ୍ ଦ ନର୍ମାଲ ଫିଜିଓଲୋଜି ଅଫ୍ ମାଇ ବଡି ଇଜ୍ କଲ୍ଡ ଇଜ୍ ଡିଜିଜ୍। ସେ ବଡ଼ିର ନର୍ମାଲ ଫଙ୍କସନିଂରୁ ଯଦି ସେ ଟିକେ ଡେଭିଏଟ୍ ହୁଏ, ଏପଟ ସେପଟ ହୁଏ, ଫର ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ ମାଇ ନର୍ମାଲ ବଡି ଟେମ୍ପରେଚର ଇଜ୍ 37 degrees Celsius, ଠିକ୍ ଅଛି, 98.6 degrees Fahrenheit ଅର୍ 37 degrees Celsius, ୟୁ ନୋ ବେଟର ଦେନ୍ ମି।
सपोज से वन डिग्री सेल्सियस बढ़ी जाए 38 डिग्री हो जाए 39 डिग्री हो जाए 40 डिग्री ओ बाप रे बाप इट इज वेरी वेरी सीवियर केसेस यदि हो जाए तेल कौन है घर लोक आस तो बॉडीटा टेम्परेचर अच्छे मैं ज्वर हो गला फीवर हो गला नॉर्मल फंक्शनिंग रु टिके एकड सेकड ले दैट इज कॉल्ड एज डिजीज मोर ब्लड प्रेशर रहबा को 120/80 mm इन मर्क्यूरी कॉलम्स मु गली डॉक्टर पाको चेक कर दैट इज 135/95 हाई बीपी डिजीज पल्स रेट इंक्रीजेस फ्रॉम 70/95 डिजीज टू एनी डेविएशन फ्रॉम द नॉर्मल फिजियोलॉजी दैट इज व्हाट कॉल्ड एज डिजीज फाइन प्लीज नोट डाउन any deviation from normal functioning or normal physiology normal functioning or normal physiology of the body इज कॉल्ड डेज कौन कहवा को आम डिजीज कहवा ठीक अच्छे सो बॉडी रो नॉर्मल फंक्शन रो जदि किसी डेविएशन हुए नॉर्मल फिजियोलॉजी हो नॉर्मल एनाटॉमी हो एनी काइंड ऑफ डेविएशन फ्रॉम द नॉर्मल एक्टिविटी ऑफ माय ऑर्गन एंड ऑर्गन सिस्टम दैट इज कॉल्ड एज डिजीज But the next concept is what will cause disease? What are the causative agents of the disease? Please note down. So the next concept, the causative agents or the disease causing agents are called as pathogens. So next concept, I am jiba. What is पाथोजेन ठीक अच्छे सो पाथोस मीन्स डिजीज जेन मीन्स कॉज सो पाथोजेन मीन्स डिजीज कॉजिंग एजेंट्स तो जो एजेंट्स गुड़ाक डिजीज कॉज करती ताकू आम कौन कह पाथोजेन्स कह एंड स्टडी ऑफ द डिजीज इज कॉल्ड एज पाथोलॉजी ऑल्सो सी द एजेंट्स दैट कॉज डिजीज इज कॉल्ड एज पाथोजेन And remember, these are the living organisms. Pathogens are the living organism. It is a complete or whole organism that is called as your pathogen. Okay. And study of disease is called as pathology. There is a special branch which is called as pathology. So please note down. Pathology. The branch that deals with study about diseases are called as pathology. पाथोलोजी लैब भी अच्छे तुम देखिपार से डिटेक्शन करते पाथोजेन्स को डिटेक्ट करते मत सपोज मलेरिया हो गला मत सपोज डेंगू हो गला मत टाइफॉइड हो गला मुझे भी टेस्ट कर देख भाई ब्लड टेस्ट कर मोर कौन अच्छे देखे साल्मोनेला टाइफस प्रेजेंट चाई टाइफॉइड प्लाज्मोडियम वायरस प्लाज्मोडियम फाल्सिफेरम ओब्वियसली तुम अच्छे कौन अच्छे मलेरिया अच्छे डेंगू देखीदेला हाँ डेंगू अच्छे डेंगू वायरस सी पाथोलॉजी वाला काम दे विल डायग्नाइज यू दे विल डिटेक्ट द पाथोजेन इन योर ब्लड यूरिन और इट मे बी द बॉडी फ्लुइड्स कौ जगार पाथोजेन से डिटेक्ट करेंगे डायग्नोसिस करेंगे ठीक अच्छे नेक्स्ट पार्ट आफ्टर पाथोलॉजी यू कैन राइट डाउन वन मोर ब्रांच दैट इज इटियोलॉजी आ गोटे कन्सेप्ट कौन अच्छे कहल इटियोलॉजी ता माने कौन Etiology means what? It deals with the
स्टडी ऑफ कॉज ऑफ डिजीज डिजीज कौन पे हैला तार कॉज टाक जो ब्रांच रे पढ़ा दैट इज व्हाट एटियोलॉजी आउ गोटे अच्छे एपिडेमियोलॉजी आउ गोटे ब्रांच कौन अच्छे एपिडेमियोलॉजी एपिडेमियोलॉजी मीन्स द स्प्रेडिंग ऑफ डिजीज हाउ द डिजीज स्प्रेड व्हिच फैक्टर विल स्प्रेड द डिजीज इट इज व्हाट स्प्रेडिंग ऑफ डिजीज और डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ डिजीज हाउ दिस पर्टिकुलर डिजीज इज ट्रांसमिटेड और डिस्ट्रीब्यूटेड बुझिपारे कि नहीं तो डिजीजर ट्रांसमिशन केमती हूँ से डिजीजर डिस्ट्रीब्यूशन केमती हूँ दैट कम्स अंडर द एपिडेमियोलॉजी से एवं गोटे नुआ वार्ड तुम शुणु कोरोना आसला पाखु पैंडेमिक नहीं गोटे वार्ड एवं बारंबार आम शुणु से पैंडेमिक माने कौन पैंडेमिक आम समस्ते शुणुं पैंडेमिक होगा कोरोना पैंडेमिक इज वेरी डेडली कंडीशन पैंडेमिक तो यहाँ गोटे ग्रीक वर्ड या जी आम बुझेबार लिटरल मीनिंग्सटा कौन आखरिक अर्थटा यार कौन डेमो माने समस्ते जानते डेमोग्राफी जो बारे कौन इंडियन डेमोग्राफी वर्ल्ड डेमोग्राफी डेमोग्राफी मीन्स पीपल सो डेमिक मीन्स पीपल पान मीन्स ऑल सो पान डेमिक मीन्स ऑल पीपल सो देख एटा पान मीन्स ऑल डेमिक मीन्स व्हाट पीपल सो पैंडेमिक मीन्स ऑल पीपल सो पृथ्वीर जितकी लोक अच्छा समस्त को डिजीजटा ट्रांसमिट हे बहुत स्पीड रे एटा स्प्रेड होके यार जो इनफेक्टियस डिजीज ये जो स्प्रेडिंग हूँ फ्रॉम 1% टू अदर पर्सन इज वेरी हाई स्पीड यथाशीघ्र वर्ल्ड समस्त लोक इनफेक्ट हो चान्सेस अच्छे से टाइप डिजीज को कहते हैं पैंडेमिक ऑल पीपल्स आर इनफेक्टेड कनसेप्टा क्लीयर है नाउ एबे आम नेक्स्ट कनसेप्ट को जीवा पाथोजेन्स तो आम जान सारे दीज आर द लिविंग ऑर्गेनिजम्स दैट कॉजेस डिजीज दीज ऑर्गेनिजम्स आर कॉल्ड एज पाथोजेन्स नहीं पाथोजेन्स आर व्हाट दीज आर द एजेंट्स लिविंग एजेंट्स दे कॉजेस डिजीज सो पाथोजेन्स मैंने कौन फ्री लिविंग थे समटाइम्स दे विल इनफेक्ट आवर बॉडी एंड कॉज डिजीज बुझार लगे नहीं ग्राजुअली जेते बड़े टाइम बढ़ी इवोल्यूशन हो पाथोजेन्स मानक भितर कि पाथोजेन्स जो मैंने स्मार्ट अच्छे जो चालाक पाथोजेन्स क्लेवर पाथोजेन्स समान चिंता कले मु कौन पर जीवी से होस्टा को लिविंग ऑर्गेनिज्म टाक इनफेक्ट करी मुझे सबुदिन बड़ी भितर रही जाता कमी होता मत के मो खाद्य चिंता करने पड़ न था सेथिपाई किछि पाथोजेन्स कौन कले से गोटे लिविंग ऑर्गेनिज्म बॉडी भितर रही चेष्टा कले बुझिपार कि नहीं सो ग्राजुअली व्हेन टाइम पास सेमती गोटे समय आसला से बॉडी भितर रहीगले आउ किछि पाथोजेन्स बॉडी बाहर रहीगले भितर को पशि पारि नहांती समस्त पाखे एडवांस फीचर नहीं समस्त भितर को पशिवे किछि बाहर रहिले किछि भितर को पशिले आउ किछि आउटसाइड द लिविंग बॉडी रहिले जो मॉडिफिकेशन है पाथोजेन मानकर से मैंने आउ गोटे बॉडी भितर रिखिगले से मॉडिफाइड पाथोजेन्स मानक आम कौन कह पारासाइट्स कह परजीवी कह आउ जन भितर रहा परजीवी देखा आम व्हाट इज पारासाइट्स किसी पाथोजेन्स कौन कले सम पाथोजेन्स आर मॉडिफाइड विथ टाइम माने तांगो निजे को टिके कोन करले कोले अपडेट करे देले ये पाथोजेन्स मानक तांगो ऑटो अपडेट अछि जेमते बे सॉफ्टवेयर अपडेट मरा होछि टाइम टू टाइम मासो दि मासो थरा हम अपडेट मारू छी ये पाथोजेन्स भी अपडेट मार जुनते से माने बे स्मार्ट होजुन तांगो जोटा कम को म्यूटेशन होछि चेंजेस होछि अपडेट हे जोजुन से माने नुवा वर्जन्स नुवा स्टाइल नुवा फीचर्स रासुचुनते बुझि पाले किसी पाथोजेन्स जो स्मार्ट पाथोजेन्स क्लेवर पाथोजेन्स ट्रिकी पाथोजेन्स दे अपडेट देमसेल्व्स से पाथोजेन्स गुड़ा धीरे धीरे निजी अपडेट करदे एडाप्टेसन शिखीगले से
तो से प्रकार पाथोजेन्स टाकु आमे एबे कोन कहिबा दिस मॉडिफाइड पाथोजेन्स आर कॉल्ड एज पैरासाइट्स से मॉडिफाइड पाथोजेन टाकु आमे आमे कोन कहिबा पैरासाइट्स कहिबा परजीवी पैरासाइट्स गुडा आमे कोन कहिबा परजीवी ता माने कोन दे रिक्वायर ए लिविंग होस्ट टू कंप्लीट देयर लाइफ साइकल्स सो पैरासाइट्स आर द पाथोजेन्स But they live inside a host. Parasites are what? They require a host, a living host. They require a living host to complete their life cycle. बुझिपारा कि नहीं सी जो मॉडिफाइड पाथोजेन्स गुड़ाक कौन कले से गोटे होस्ट दरकार कले कंप्लीट देयर लाइफ साइकल्स रिप्रोडक्शन कंप्लीट करने न्यूट्रिशन डेफिशिएंस को पूरा करने लाइफ साइकिल कंप्लीट करने लाइफ साइकिल मैंने कौन बर्थ ग्रोथ रिप्रोडक्शन एंड डेथ दिस इज द इवेंट्स ऑफ द लाइफ लाइफ साइकिल सो लाइफ साइकिल कंप्लीट मीन्स रिप्रोडक्शन इज कंप्लीट Without reproduction, life cycle is not completed. So, when I say the completion of life cycle means simply completing the reproductive phase. कौन है? So, parasites उड़ा के तुमको reproduction complete करिया पाएं गुड़े place खोजी आरंभ कर दे. ये ची pathogens गुड़े place खोजी लेके जहाँ भी तेरे समय ने तुमको reproduction complete करी पा रही है. लाइफ साइकिल कंप्लीट करी पारी बस सही प्रकार ऑर्गेनिज्म्स को हमें कौन कहेगा होस्ट कहेगा सो होस्ट विल प्रोवाइड द स्पेस फूड प्लेस फॉर रिप्रोडक्शन दैट इज होस्ट सो अब देखो जो मॉडिफाइड पैथोजेन्स जो मैंने होस्ट यूज करवा आरंभ कर देले आउ गोटे लिविंग बॉडी रे रहिबा सिखी गले से मॉडिफाइड पैथोजेन्स गुडा हमें कौन कहेगा पैरासाइट्स तो मुझे कही पारिवे कि ऑल पैथोजेन्स आर पैरासाइट्स ना बट मुझे ना ऑल पैरासाइट्स आर पैथोजेन ऑल पैरासाइट्स आर पैथोजेन प्लीज नोट डाउन दिस पॉइंट ऑल पैरासाइट्स आर पैथोजेन हियर आई कैन राइट ऑल पैरासाइट्स आर pathogen why because they harm to the host they utilizes the host they causes harm to the host they will cause loss to the host host ko se mane kheti pahunchau to harm karau to that means the pathogens बट जो पैथोजेन्स कथा कह ऑल पैथोजेन्स आर नॉट पैरासाइट्स ऑल पैथोजेन्स आर नॉट पैरासाइट्स रिमेम्बर प्रत्येक पैथोजेन पैरासाइट्स नुहे बट प्रत्येक पैरासाइट्स All parasites are pathogen. So, प्रथम तो parasites बोली किसी जिनसो ही नहीं थे ला. All are pathogens. तापरे समान को भी थ्रू किसी pathogens update करेगी नहीं समान host use करी बस सकी वाले. They live inside the host body. Such modified pathogens are called as parasites. Fine. तो इवा में देखिए बा ची जो host भीतर रही बस सकी वाले. जो host का code रहे in the host or on the host. Inside the host body or outside the host body. So accordingly, these parasites are classified into two types. So likhi pariba classification of the parasites with respect to the place. Likhi ba on the basis of place. Of living. See, parasites ta host body ra kou jagare se live karuchi.
କେଉଁଠି ସେ ରହୁଛି ୱିଥ୍ ରେସ୍ପେକ୍ଟ ଟୁ ଦ ପ୍ଲେସ୍ ଅଫ୍ ଲିଭିଂ ଦ ପାରାସାଇଟ୍ସ ଆର୍ ଡିଭାଇଡେଡ୍ ଇନ୍ ଟୁ ଟୁ ଟାଇପ୍ସ ନାଓ ଦ ପାରାସାଇଟ୍ସ ଏହାକୁ ଆମେ ଦୁଇ ଭାଗରେ ଡିଭାଇଡ୍ କରିବା ଦ ପାରାସାଇଟ୍ସ ମେ ବି ଏଣ୍ଡୁ ପାରାସାଇଟ୍ସ ଅର୍ ଦ ପାରାସାଇଟ୍ସ ମେ ବି ହ୍ୱାଟ୍ ଏକ୍ଟୁ ପାରାସାଇଟ୍ସ ଠିକ୍ ଅଛି ସେ ପାରାସାଇଟ୍ସଟା ଏଣ୍ଡୁ ପାରାସାଇଟ୍ସ ହେଇପାରେ ସେ ପାରାସାଇଟ୍ସଟା ଗୋଟେ ଏକ୍ଟୁ ପାରାସାଇଟ୍ସ ହେଇପାରେ ଏଣ୍ଡୁ ମିନ୍ସ ଇନ୍ ଏକ୍ଟୁ ମିନ୍ସ ଆଉଟ୍ ଏଣ୍ଡୋ ଇନ୍ ଏକ୍ଟୋ ଅନ୍ ଏନ୍ଦା ବଡ଼ି ଏଣ୍ଡୁ ଅନ୍ତ ପରଜୀବୀ ଗୋଟେ ଅଛି ବାହ୍ୟ ପରଜୀବୀ ଗୋଟେ ଅଛି ବାହ୍ୟ ପରଜୀବୀଟା ହେଲା ଏକ୍ଟୁ ପାରାସାଇଟ୍ସ ଅନ୍ତ ପରଜୀବୀଟା ହେଲା ମାଇ ଏଣ୍ଡୋ ପାରାସାଇଟ୍ସ ସୋ ନାଓ ୟୁ କ୍ୟାନ୍ ସି ଇନ୍ ସାଇଡ୍ ଦ ହୋଷ୍ଟ ବଡ଼ି ଏଣ୍ଡୋ ଆଉଟ୍ ସାଇଡ୍ ଦ ହୋଷ୍ଟ ବଡ଼ି ଇଟ୍ ଇଜ୍ ଏକ୍ଟୋ ଇନ୍ ଅନ୍ ଭିତରେ ଡିଫରେନ୍ସଟା ବୁଝିପାରୁଛ ନା ନାହିଁ ଇନ୍ ମାନେ ଇନ୍ ସାଇଡ୍ ଅନ୍ ମାନେ ସର୍ଫେସ୍ ଆଉଟ୍ ସାଇଡ୍ସ ଅନ୍ ଦ ଟେବୁଲ୍ ଆମେ କହୁଛୁ ଇନ୍ ଦ ରୁମ୍ କହୁଛୁ ଅନ୍ ମିନ୍ସ ଟେବୁଲ୍ ଉପରେ ଥିବ ଅନ୍ ଠିକ୍ ସୋ ଏଣ୍ଡୋ ପାରାସାଇଟ୍ସ ମାନେ କ'ଣ ହେଲେ ତାହେଲେ ଏଇଠୁ ଆମେ ଡିଷ୍ଟିଙ୍ଗୁଇସ୍ ବି କରିପାରିବା ହ୍ୱେଆର୍ ଦ ପାରାସାଇଟ୍ସ ଲିଭ୍ ପାରାସାଇଟ୍ସ ଲିଭ୍ ଇନସାଇଡ୍ ହୋଷ୍ଟ ବଡି ଏଣ୍ଡୋ ପାରାସାଇଟ୍ସ ଅନ୍ତଃ ପରଜୀବୀ କମ୍ ଟୁ ଏକ୍ଟୋ ପାରାସାଇଟ୍ସ ବାହ୍ୟ ପରଜୀବୀ ଆଉଟ୍ ସାଇଡ୍ ଦ ହୋଷ୍ଟ ବଡି ଅନ୍ ଦ ହୋଷ୍ଟ ବଡି ଦେଖ ହିୟର୍ ଦ ପାରାସାଇଟ୍ସ ଲିଭ୍ ପାରାସାଇଟ୍ସ ଲିଭ୍ ଅନ୍ ଦ ସର୍ଫେସ୍ ଅଫ୍ ହୋଷ୍ଟ ସର୍ଫେସ୍ ଅଫ୍ ହୋଷ୍ଟ ଅର୍ ଆମେ ତାକୁ କ'ଣ କହିପାରିବା ଆଉଟର୍ ସର୍ଫେସ୍ ଦ ଲିଭ୍ ଅନ୍ ଦ ଆଉଟର୍ ସର୍ଫେସ୍ ଇନ୍ସାଇଡ୍ ଦ ବଡି ଏଣ୍ଡ ଡୁ ଆଉଟ୍ ସାଇଡ୍ ଦ ବଡି ଅନ୍ ଦ ସର୍ଫେସ୍ ଅର୍ ୟୁ କ୍ୟାନ୍ ସେ ଆଉଟର୍ ସର୍ଫେସ୍ ଲେଖିପାରିବୁ ଆଉଟର୍ ସର୍ଫେସ୍ ଆଉଟ୍ ସାଇଡ୍ ଦ ହୋଷ୍ଟ ବଡି ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ସ ଗୋଟେ ଯେଉଁଟା ନେଲେ ଟିକେ ବେଟର୍ ବୁଝିପାରିବ କି ଯେତେବେଳେ ଆମେ ଏଣ୍ଡୁ ପାରାସାଇଟ୍ସ କଥା ନେଉଛୁ ମୁଁ ସପୋଜ୍ କହିଲି ଗୋଟେ ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ ପ୍ଲାଜ୍ମୋଡ଼ିୟମ୍ ୟୁଚାରେରିଆ ପ୍ଲାଜ୍ମୋଡ଼ିୟମ୍ ଇଜ୍ ଏ ପ୍ରୋଟୋଜୁଆଲ୍ ପାରାସାଇଟ୍ସ ଇଟ୍ ଇଜ୍ ଏଣ୍ଡୋ ପାରାସାଇଟ୍ସ ବିକଜ୍ ଇଟ୍ ଇଜ୍ ପ୍ରେଜେଣ୍ଟ ଇନ୍ ମାଇ ବ୍ଲଡ୍ ଇନ୍ ମାଇ ଆର୍ବିସିଜ୍ ଇନ୍ ମାଇ ଲିଭର୍ ସେଲ୍ସ ଇନ୍ ମାଇ ବ୍ଲଡ୍ ପ୍ଲାଜ୍ମା ସିଏ କ'ଣ କରିବ ଇଟ୍ କଜେସ୍ ଇଟ୍ ଇଜ୍ ରେସ୍ପନ୍ସିବୁଲ୍ ଫର୍ ମ୍ୟାଲେରିଆ ସୋ ମ୍ୟାଲେରିଆ ମୋତେ ଜ୍ୱର ଆସୁଛି ପିରିଅଡ଼ିକ୍ ଫେଭର୍ ଆଜି ଆସୁଛି ପୁଣି ଛାଡ଼ିଯାଉଛି ପୁଣି କାଲି ଆସୁଛି ପରଦିନ ଛାଡ଼ିଯାଉଛି ସେଇଭଳିଆ ଯଦି ସିମ୍ପଟମ୍ସ ଆସେ ପିରିଅଡ଼ିକ୍ ଫେଭର୍ ଆସେ ରେଗୁଲାର ଇଣ୍ଟରଭାଲରେ ବଡ଼ିର ଟେମ୍ପରେଚର୍ ବଢ଼ୁଥାଏ ତାହେଲେ ଆମେ ମାଇଣ୍ଡକୁ ଷ୍ଟ୍ରାଇକ୍ କରିବା ଏଇଟା ମ୍ୟାଲେରିଆ ଆମେ ଗଲୁ ଡକ୍ଟର ପାଖକୁ ଡକ୍ଟର କ'ଣ ବ୍ଲଡ଼୍ ନେଲା ବ୍ଲଡ଼୍ ନେଲା ମାନେ ମୋ ବଡ଼ି ଭିତରୁ ବାହାର କଲା କି ନାହିଁ ପାଥୋଲୋଜି ଲ୍ୟାବ୍ ସେଇଠି ଦେଖିଲା ତା ଭିତରେ ସେ ପ୍ଲାଜ୍ମୋଡ଼ିୟମ୍ ଅଛି କି ନାହିଁ ତାହେଲେ ପ୍ଲାଜ୍ମୋଡ଼ିୟମ୍ଟା ଥିଲା କେଉଁଠି ଇନ୍ସାଇଡ୍ ମାଇ ବଡ଼ି ଓର ଆଉଟସାଇଡ୍ ମାଇ ବଡ଼ି ଇନ୍ସାଇଡ୍ ମାଇ ବଡ଼ି ଇନ୍ସାଇଡ୍ ମାଇ ଓନ୍ ପର୍ସନାଲ୍ ବ୍ଲଡ଼୍ ଠିକ୍ ଅଛି ସେଇଟାକୁ ଆମେ କ'ଣ କହିବା ଏଣ୍ଡୋ ପାରାସାଇଟ୍ସ ୟୁଚର୍ ଏରିଆ ସେ ଇଏ ଗୋଟେ ରାଉଣ୍ଡ ୱାର୍ ୟୁଚର୍ ଏରିଆ ଯେ ରାଉଣ୍ଡ ୱାର୍ ମସ୍କଲମେନ୍ଥିସ୍ ସେ କ'ଣ କରେ ଫାଇଲେରିଆ କରେ ଏଲିଫାଣ୍ଟିଆସିସ୍ କରେ ଗୋଡ଼ ହାତ ସବୁ ଏସ୍ପେସିଆଲି ଦ ଲୋୟର୍ ଲିମ୍ବସ୍ ବେଶୀ ମୋଟା ହୋଇଯାଏ ଏଲିଫାଣ୍ଟ ଲେଗ୍ ଭଳିଆ ଦେଖାଯାଏ ଏଲିଫାଣ୍ଟିଆସିସ୍ ବି କୁହାଯାଏ ଏଲିଫାଣ୍ଟ ଲେଗ୍ ବି କହିପାରିବ ସୋ ଏଣ୍ଡ ଇନ୍ସାଇଡ୍ ଦ ଲୋୟର୍ ଲିମ୍ବ ଲିମ୍ଫାଟିକ୍ ଭେସଲ୍ସ ଭିତରେ ଗୁଡ଼ା ଥାନ୍ତି ଆକ୍ଟୁରେ ଦେଖିବା ବାହାରେ କିଏ ଅଛି ଲିଚ୍ ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ ଇଜ୍ ଜୁକ ଲାଇସ୍ ଉକୁଣି ନାଇଁ ଜୁକ ତାର ପାଣିରେ ବୋଲୁଥିବ ତୁମେ ଗଲ ତାର ଆସିଲା ବସିଲା ବ୍ଲଡ଼୍ ସୋକ୍ କଲା ପଳେଇଲା ଭିତରେ ତାର କିଛି ମତଲବ ନାହିଁ ଲିଚ୍ ଇଜ୍ ଆକ୍ଟୁ ପାରାସାଇଟ୍ସ ଲାଇସ୍ଟା କ'ଣ ମୁଣ୍ଡରେ ଥିବ ଉକୁଣି ଥିବ ପାନିଆରେ ଆସିବ ନହେଲେ ତାକୁ ତା'ର ସବୁ ସାମ୍ପୁ ଅଛି ତାକୁ ଦେଲେ ସେ ମରିଯିବ ଠିକ୍ ଅଛି ଏଇଟା ସବୁ ବ୍ଲଡ଼୍ ସୁକିଂ ବ୍ଲଡ଼୍ ସୁକିଂ ପ୍ରେଜେଣ୍ଟ ଅନ୍ ଦ ବଡ଼ି ଆଣ୍ଡ ସୁକ୍ ଦ ବ୍ଲଡ଼୍ ଏକ୍ଟୁ ପାରାସାଇଟ୍ସ ବୁଝିହେବ ଏବେ ପାରାସାଇଟ୍ସର କ'ଣ ରହୁଛି କନସେପ୍ଟ
तेबे चलो कि पारासाइट्स टाको आउ गोटे वे आम क्लासीफाई कर पारिबा कौ वे क्लासीफाई करवा कहल विथ रेस्पेक्ट व्हाट नंबर ऑफ होस्ट विथ रेस्पेक्ट टू ऑन द बेसिस ऑफ नंबर ऑफ होस्ट आम लिखा पार्ट बी ऑन द बेसिस ऑफ नंबर ऑफ होस्ट पैरासाइट्स टा होस्ट रिक्वायर करिवो ए कथा सत किंतु केतेटा होस्ट ऊपर से डिपेंड करिवो किछि किछि पैरासाइट्स होछन्ती गोटे होस्ट रे तांकर लाइफ साइकिल कंप्लीट कर दउछन्ती आउ किछि किछि होस्ट एक्स्ट्रा मॉडिफिकेशन हे जे तांको डबल होस्ट दरकार पडुछ दीटा होस्ट रे से लाइफ साइकिल कंप्लीट करिवो बुझि पारले ना नै देयर आर सम होस्ट दे रिक्वायर ओनली वन होस्ट टू कंप्लीट द लाइफ साइकिल इंति भी किछि होस्ट अछन्ती किछि पैरासाइट्स अछन्ती दे रिक्वायर टू होस्ट So, see, here the parasites are classified into two types once again. Parasites are classified into two types. Udala, monogenetic parasite. Out here, namara, digenetic parasite. To jete bala ami monogenetic kotha kouch. Mono means one. डाय मीन्स टू डाय माने कौन रे दुईटा होस्ट दरकार हे मनु माने कौन ओनली वन होस्ट द पैरासाइट विल रिक्वायर ओनली वन होस्ट टू कंप्लीट द लाइफ साइकिल ए जगार आम लिखा पैरासाइट रिक्वायर्स ओनली वन होस्ट टू कंप्लीट लाइफ साइकिल मोनोजेनेटिक ये बाबू कौन करिवे हियर द पैरासाइट रिक्वायर्स टू होस्ट टू कंप्लीट लाइफ साइकिल जदि पैरासाइटा दुईटा होस्ट यूज कर लाइफ साइकिल कंप्लीट करने को डायजेनेटिक कह गोटे होस्ट कले मोनोजेनेटिक कह एग्जांपल लेख एग्जांपल लिखिद मोनोजेनेटिक रखे आस एंटामुइबा हिस्टोलाइटिका गोटे एग्जांपल लेख आर एट द सेम टाइम आर गोटे एग्जांपल लिखा प्लाज्मोडियम ओके दुटा जिनस बुझीपारे ना मनु मान वन डायमेंस टू एक्सक्यूज मी सो मोनोजेनेटिक पैरासाइट विल रिक्वायर ओनली वन होस्ट टू कंप्लीट द लाइफ साइकिल एंटामोइबास्टुलाइट कौन करे ह्यूमन बीइंग द्वारा गोटे होस्ट है काम खत्म सारा भितर लाइफ साइकिल कंप्लीट हो प्लाज्मोडियम टा टे एडवांस नहीं सो दीटा होस्ट दरकार गोटे ह्यूमन होस्ट गोटे मस्किटो होस्ट You all know the female Anopheles is the host for the Plasmodium and human being also the host for the Plasmodium. Did host try? Double host trile diagenetic, single host trile monogenetic. So these are the host trile. There are some kama kono. So in next class, I am a discussion kariwa about the host, the types of host, our host tra kama kono. Okay, chhi. So ye chapter tra group pre ame share kar dawa. तुम्हें ताको नोट टाक डाउनलोड कर पढ़ वीडियो क्लास डेली जी पढ़ा एवरीडे कंप्लीट कर बुझिपारे तो आम कलेज छुआ मैंने बेसी बेसी लाभवान होगा दरकार डेली पाठ पढ़ा दरकार पढ़ुना व्यूअर्स आम देखु कमे जा सो प्लीज अपडेट योर सेल्फ टे पढ़ डेली बेसीस पढ़ एंजॉय कर बी हैप्पी थैंक यू सो मच